Then we will have Mr. Rishabh Pant, the great Indian cricketer. Last but not the least, we have Mrs. Sudha Murthy, the eminent novelist, author, and social activist. Students playing role for Rajat Sharma are Lakshya Bhakar, who will take the interview of Mr. Shobhanji Shekhawat, the Education Minister. Atharva Vesh, who will interview Mr. Dilkar Singh, the owner of Arise Coaching Institute. Nathik Malia, who will interview Mr. Rishabh Pant, the Indian cricketer. Bhavya Joshi, who will speak to Mrs. Sudha Murthy, the famous Indian novelist and author. Now, I request all the teachers to please grant us permission to start race at the Adalat. So, I request all the participants to take their respective seats. Now, let's move forward. सबसे बड़ा मुकदमा आपकी अदालत में सुमन जी के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार, आज आपकी अदालत में हम लाए हैं एक ऐसे नेता को, ऐसे व्यक्तित्व को जो अपनी बेबाकी से, अपने तर्कों से और अपने तरीकों से, अपनी बातों से हमेशा खबरों में भरी रहती है, किसी भी विषय पर धारा प्रवाह बोल सकती है और बहुत लोकप्रिय है। She is the youngest Indian minister in the cabinet who is known for her bold and modern statements. Please welcome our education minister. आज के अदालत शुरू करने से पहले आज की जज वरिष्ठ संपादक श्रीमती सरिता उपाध्याय से गुजारिश है कि अपना स्थान ग्रहण करें। एजुकेशनल पॉलिसी लेड बाय डी एस कोठारी इन ईयर 1986
और जो उन्होंने कोठारी पब्लिश किया, दूसरा पॉलिसी फॉर्म है 1968 और तीसरा नाउ यू इंट्रोड्यूस एनडीपी, सो हाउ इज रिजल्ट इज डिफरेंट फ्रॉम द प्रीवियस वन? सी रंजन एंड एजुकेशन मिनिस्टर इन एडिटिंग 2020 वी इज द टाइप ऑफ पॉलिसी डेवलपमेंट ऑफ स्टूडेंट पॉलिसी टू पास द पॉलिसी डेवलपमेंट बाय इंटीग्रेटिंग को करिकुलर एक्टिविटीज लाइक स्पोर्ट आर्ट म्यूजिक एंड वोकेशनल एजुकेशन इनटू करिकुलम. It shows that education goes beyond academics and aims to nurture a well-rounded individual. Minister, do you have any plan for educator and employment? Har saal lakhon ki sankhya mein jab youth college se degree lekar pass out hota hai aur jab naukri ki talash mein jata hai to use charon taraf ka satkar hi dikhta hai. Rajat ji, for that purpose we introduced a vocational training program in every and in every college to equip the students with relevant skills in job market. With that, we are collaborating with industry and business to design a curriculum in such a manner so that students can use themselves as a human resource. Apart from this, at a higher level, we introduce job placement, technical courses, and supporting learners with aim of 100% placement. जैसा कि आपने जिक्र किया वोकलाइजेशन का, सो व्हाट इज एक्चुअली वोकलाइजेशन ऑफ एजुकेशन? दैट इज द पॉलिसी रिकमेंड्स द इंट्रोडक्शन ऑफ वोकेशनल एजुकेशन फ्रॉम ग्रेड 6 ऑनवर्ड द टू एक्सेस ऑफ हाई क्वालिटी ऑफ वोकेशनल एजुकेशन टू ऑल स्टूडेंट्स. इट इज नेसेसरी टू इनेबल देम टू डेवलप द नेसेसरी स्किल फॉर फर्दर एजुकेशन एंड ट्रेनिंग. And for that, we are providing them a skill development center. It will establish nationwide and training will be provided at this center using state of art equipment, resources, and infrastructure. Then, recognition of vocational education. Students can choose their career path based on their abilities and interests. Through vocational education, that becomes respected and afforded equal opportunities. मिनिस्टर, आप पर इल्जाम है कि आप इतिहास को ही बदलने में लग गई है, पाठ्यक्रम में आमूल परिवर्तन कर रही हैं। एक और बदलना लगत ये हम नहीं, हमारे अनुभवी शिक्षकों, प्रधानाचार्यों, राज्य के अनुभवी प्रतिनिधियों, विश्वविद्यालयों के बीच आज ये चिंता के तथ्य सामने लाया गया है. जो सच्चाई अब तक छुपी हुई थी बस उसे ही तो सामने लाया गया है. मिनिस्टर, मेरे पास कुछ स्टैटिक डाटा है, जैसे कि एवरी ईयर 2 करोड़ स्टूडेंट्स आर लीविंग स्कूल्स. द एनईपी एडमिट्स दैट वन ऑफ द प्राइमरी गोल ऑफ द स्कूल इज दैट चिल्ड्रन आर अटेंडिंग स्कूल्स. सो हाउ यू विल अचीव 100% क्रॉस एनरोलमेंट रेशियो? व्हाट इज योर प्लान टू फेस द प्रॉब्लम्स ऑफ ड्रॉप आउट? लेट्स सी, फॉर दैट पर्पस वी आर प्रोवाइडिंग सफिशिएंट एंड effective infrastructure to all students to have safe and engaging school education at all levels, from pre-primary kids to grade 12. Infrastructure support additional quality of school in areas where they do not exist and provide safe and practical content and hostel facilities, especially for girl child. Open and distance learning by NIOS, National Institute of Open Schooling, will be expanded and strengthened for students who are not able to attend their school because of their physical disabilities. जैसा कि आपको पता है, आज हमारे बीच एजुकेशन मिनिस्टर है, तो आप में से कोई जनता में से इनसे कुछ प्रश्न पूछना चाहेगा? In your new policy, how will you promote higher education? See, National Research Foundation develops research based on education and in every field. Till class 12, universalization of education, education for all, 2 crore in a higher education, multiple entry and exit systems, we provide enough flexibility in every field of education. So that engineering students can also opt for painting and music. Thank you, ma'am. आज के सवाल का सिलसिला यही खत्म. अदालत की कार्रवाई और फैसला अब जस्ट सुनाएंगे.
उत्तर दिया वह बहुत ही प्रशंसनीय है। शिक्षा के जिस विषय को आप आगे ले जाना चाहती हैं वह बहुत ही प्रशंसनीय है। तो आज की अदालत सुमन की शिखावत को बाइज्जत बड़ी करती है। Now to the episode 2 of Aapki Adalat, in which Rajat Sharma will take the interview of Mr. Diggaj Singh, the owner of Arise Coaching Institute. आज आपकी अदालत में एक ऐसी पर्सनालिटी को पेश कर रहे हैं जो बच्चों का भविष्य बनाता है और उन्हें ऊंचाइयों तक पहुंचने की प्रेरणा देता है। आइए जोरदार तालियों से स्वागत करते हैं अराइज कोचिंग क्लास के संस्थापक श्री तेकर सिंह जी का। इल्जाम और सवालों का सिलसिला और कोर्ट की कार्यवाही आरंभ करने के लिए मैं जज साहब आपकी इजाजत चाहता हूँ। आज की कार्यवाही शुरू की जाए। इससे पहले कि मैं दिग्गज जी आप पर इल्जाम लगाऊं और आपसे सवाल पूछूं, मैं दर्शकों को बताना चाहता हूँ दिग्गज जी के बारे में। अब शुरू होने जा रहा है आपकी अदालत। शहर की जानी मानी कोचिंग सेंटर कोचिंग क्लास के संस्थापक श्री दिग्गज सिंह अर्चन एक साधारण परिवार में हुआ है। उन्होंने अपनी मेहनत और लगन से इस कोचिंग क्लास का निर्माण किया और इसके संस्थापक बने। इस कोचिंग क्लास को शुरू करने की प्रेरणा उन्हें अपने दादाजी से, जो उनको यह सीख देते थे कि अगर जीवन में कुछ करना है तो शिक्षा के क्षेत्र में ही करना। दिग्गज सिंह जी 2015 से अपने सपने को पूरा करने के लिए जी जान से लगे हुए। इनका सपना है कि शहर का हर एक बच्चा ऊंचाइयों पर पहुंचे। नमस्कार दिग्गज, सबसे पहले क्या अपनी कोचिंग क्लास अराइज के बारे में कुछ बता सकते हैं? नमस्ते। हाँ बिल्कुल, मेरी कोचिंग क्लास का नाम अराइज कोचिंग है। हमने इसकी शुरुआत 2015 में करी है और हमारा मुख्य उद्देश्य यह है कि हम बच्चों की अंकित परीक्षाएं अकेडमिक परीक्षाओं में मदद करें और हमारे कोचिंग में हम विज्ञान गणित और विभिन्न सरकारी कक्षाओं की भी तैयारी कराते हैं। ये तो बहुत अच्छा है, पर कोचिंग का शुरू करने का विचार आपको आया कैसे? देखिए रजत जी, मैंने देखा कि हमारे देश में सभी मार्गदर्शन की कमी है, खास करके छोटे शहरों में। इसलिए मैंने सोचा एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जहाँ बच्चों को उच्च गुणवत्ता की शिक्षा मिले और वह अपनी मंजिलें हासिल कर सके। दिग्गज जी, आपकी कोचिंग के हाई सिलेक्शन रेट के तो बड़े चर्चे हैं। आपकी कोचिंग के हाई सिलेक्शन रेट का हिडन फॉर्मूला क्या है, या भगवान की आपकी कोचिंग पर कुछ ज्यादा ही मेहरबानी है? देखिए दिग्गज जी, भगवान की कृपा तो है तभी मैं इस मुकाम पर हूँ और साथ ही साथ हमारे जो टीचर्स हैं जो दिन रात मेहनत कर रहे हैं और बच्चों को बेस्ट स्टडी रूल्स प्रोवाइड कर रहे हैं। वह दिन रात मेहनत करके कठिन से कठिन सब्जेक्ट को भी आसान से आसान तरीके से समझा रहे हैं। बस और क्या, इसलिए हमारी कोचिंग का हाई सिलेक्शन रेट है। ये तो बहुत अच्छा है। अगला सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि डू यू ऑफर एनी डेमो और ट्रायल क्लास बिफोर जॉइनिंग? यस वी डू। अदर कोचेस यू ऑफर 3-4 डे ट्रायल क्लासेस टू मेक श्योर independent assessment of the quality of teaching. And this also helps us to hire genius faculties. अच्छा, तो आपकी कोचिंग में faculty members का अनुभव क्या है और आपका teacher student ratio वो बता सकते हैं आप? To get and hire the
for a particular subject, educational qualification, and the teacher's friend ratio help us to obtain more personal guidance. And if you visit our institute, you will be able to see that the peers teacher's friend ratio. दिक्कत जी, आप पर इल्जाम लगा है कि कोचिंग क्लास के संस्थापक सिर्फ अपनी जेब भरने में लगे रहते हैं, क्या यह सच है? ये इल्जाम बिल्कुल गलत है। हाँ, हालांकि हमारे कोचिंग में फीस देते हैं, पर अच्छे आईटीएस टीचर्स को हायर करने के लिए ज्यादा फीस लगती है, उन्हें हमें पे करना पड़ता है। और साथ ही साथ ऐसा है कि अगर हम ज्यादा फीस देते ही हैं तो हम उस तरह की क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी प्रोवाइड करते हैं सारे स्टूडेंट्स को, जिससे स्टूडेंट्स अपने मुकाम को हासिल कर सकते हैं। दिग्गज भाई, कोचिंग में तो सब बच्चे जाते हैं, फिर आपकी कोचिंग को अन्य से अलग क्या बनाता है? ललन जी, देखिए ऐसा है कि हम हर एक विद्यार्थी की व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, हम हर एक बच्चे पर उतना ही ध्यान देते हैं। फिर हमारे कोचिंग में हम नई तकनीकों को इस्तेमाल करते हैं, जैसे स्मार्ट स्टडी टूल्स, स्मार्ट क्लासेस एंड ऑनलाइन क्लासेस, और हम हमारे पढ़ाने के तरीके को समय समय को बदलते रहते हैं, जिससे बच्चे नए तरीकों से सीख पा रहे हैं। आप पर आखिरी इल्जाम ये लगता है कि आपकी कोचिंग में सिर्फ टॉपर्स पर फोकस करते हैं और जिनको कम मार्क्स आते हैं वो पिछड़ भी जाते हैं। देखिए राजा जी, फिर से एक मेरी कोचिंग में हमारे हम क्या करते हैं कि जो टॉपर्स हैं और जो बच्चे नहीं अच्छा एवरेज उनके हम क्लासेस डिवाइड कर सकते हैं कि जो बच्चे अच्छा और एवरेज हैं अच्छा नहीं कर पाते हैं उन्हें हम अलग से एक अच्छे टीचर्स और प्रोवाइड करते हैं, जिनसे कि जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं वो भी अच्छा सफलता पा सकते हैं। धन्यवाद दिग्गज जी, आज आपकी अदालत में दिग्गज जी ने सभी सवालों का बहुत उत्तम जवाब दिया। अब मुझे लगता नहीं कि कोचिंग क्लास पर कोई प्रश्न उठाएगा। अब क्या कोई दर्शक दिग्गज जी से उनके या उनकी कोचिंग के बारे में सवाल पूछना चाहता है? क्या आपने इस यात्रा में चुनौतियों का सामना किया? हाँ बिल्कुल, कौन सी यात्रा में चुनौतियां नहीं होती। शुरुआत में विद्यार्थियों को आकर्षित करना और उन्हें हमारे पढ़ाने के तरीके के बारे में समझाना थोड़ा मुश्किल था और अच्छे गुणवत्ता के शिक्षक भी ढूंढना थोड़ा मुश्किल था, पर हमने समय के साथ इन सब चीजों का संभाला। अब वक्त है कि जज साहिबा अपना फैसला सुनाए। दिग्गज जी, सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी कि आपने रजत जी के सारे प्रश्नों का बहुत ही बेबाकी से उत्तर दिया, तो यह अदालत आपके सारे सबूतों और गवाहों को मद्देनजर रखते हुए इस नतीजे पर आई है कि आपको आज बाइज्जत बरी किया जाता है। शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा। आप
अदालत। सुप्रसाद At the heels of Jasper, he started the Egypt, and at the heels of the team, he made a record in under 19 World Cup by scoring 50 runs in just 3 innings. Vishwakarma, the star of the stars, bowled poorly. This number of their bowling, they ended the bar with 320 World Cup series ke saath lauting. Let's welcome Suprasad Vishwakarma. एक बार T20 वर्ल्ड कप मैच के दौरान ऑडियंस से आवाज आ रही, तेल लगाओ डाबर का और विकेट लो बाबर का। तो वह क्या मैटर था? सर, एज प्लेयर्स पाकिस्तानी क्रिकेटर्स भी काफी ज्यादा हार्ड वर्क करते हैं और मैच के दौरान प्लेयर्स और ऑडियंस दोनों के बीच काफी ज्यादा एक्साइटमेंट होता है। ऐसे में मैच को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ऑडियंस काफी सारे नैरेटिव्स बनाते रहते हैं। तो ऐसे ही नैरेटिव मैच की तरह से था कि तेल लगाओ डाबर का और विकेट लो बाबर का। आप पर ये नैरेटिव बनते हैं? नैरेटिव तो हर एक प्लेयर में बनते रहते हैं। What you want to say about your car crash accident of 13th December 2022? It was a routine for me to travel at that time 5:30 AM and my mother knew about it. The worst thing for me was when I heard that amputation of my neck had happened. For the first time, I had that feeling of letting go. I asked the doctors about how much recovery time it would take. They said about 16 to 18 months. I said, whatever time it will give me, I will give you 6 months from that. So it was the dedication of doctors, blessings of God, and prayers and support from the fans that I'm back on my track today. आपको क्रिकेट कीपर बनने की प्रेरणा कहाँ से? सर, मुझे इसकी प्रेरणा महेंद्र सिंह धोनी से मिली। जिस तरह वो मैच में प्रेशर को हैंडल करते हैं, उसने मुझे क्रिकेट कीपर बनने के लिए काफी ज्यादा प्रेरित किया। मैंने उनके लगभग सभी मैच देखे हैं और उनके मार्गदर्शन और अपनी मेहनत और लगन के कारण मैं आज इस मुकाम पर पहुंच सका हूं। What are your views on T20 World Cup match and your replacing K.L. Rahul in the team? Blessed, humbled and grateful. God has his own plan. आपने बहुत ही कम उम्र में संघर्ष को करीब से देखा। 2022 में कार क्रैश एक्सीडेंट को फेस किया। इसके पश्चात आपने कमबैक किया। आप इस दुर्घटना किस तरह देखते हैं और आज के युवाओं को क्या प्रेरणा देना चाहते हैं? सर, आपको आपके जीवन में हर छोटी मोटी चीज के लिए ग्रैटिट्यूड और रिस्पेक्ट शो करनी चाहिए। मुझे ऐसा लग रहा जैसे किसी दिव्य शक्ति ने मुझे संभाला हो। मैं सभी को, खासकर की युवा को ये संदेश देना चाहता हूँ कि वह अपने जीवन में अनुशासित रहे और जो भी उन्हें मिला है उसके लिए ग्रेटफुल रहे। दुर्घटना के समय मुझे मेरी फैमिली ने और टीम मेंबर्स, कोच सभी ने बहुत सपोर्ट किया। 3 महीने के इंटेंस वर्कआउट के बाद मैं आज आप सभी के सामने हूँ। बाकी और कार्य जी दोनों रूप से कठोर हो गए। जी सर। You are very emotional towards your fans and once you gifted your own president to a fan. Is that true? Yes sir, it is true. So there is a small story behind everything. And there is a story behind this too. I don't get to meet my fans quite oftenly, and I try not to ignore them and greet them with love and respect. So it was one of my fans' birthday, and I was not having anything with me at that time. So I gave my respect to him as a gift. So, आप किसी जैसे भी किसी
को किसी ऋषभ से कुछ चाहिए हो तो आप आपके बर्थडे पे उनसे मिल सकते हैं। अब बर्थडे में आप पर लगे इल्जाम की तरफ आप पर इसका इल्जाम है कि आप डॉटी का परवर है और शरारत को एंजॉय कर, क्या ये सच है? सर शरारत करना बहुत जरूरी है जीवन में क्योंकि जिंदगी से पहली बार लगती है, सॉरी मेरी तो दूसरी है, तो ऐसे में हर रोज इतना प्रेशर होता है अच्छा परफॉर्म करने का, एक्सपेक्टेशंस को पूरा करने का, तो छोटे मोटे मोमेंट्स को एंजॉय करना बहुत जरूरी होता है और इंसान रिलैक्स रहकर ही अच्छा परफॉर्म कर सकता है। हमारे दर्शकों में से कोई ऋषभ पंत से सवाल पूछना चाहेगा? सर being a cricketer you like to watch and play cricket but is there any other sport you like to watch and play? I like to watch and play badminton because to maintain my fitness I have to do some cardio, so badminton is always a good option. Sir, I have seen you playing cricket so many times and moreover I like that you pull the ball with one handed only over the team finally for me. Before you, I have seen only maybe just doing nothing. So wanted to know how can you practice this impossible shot? Sir, sometimes the shot just come at the moment to me. Like for example, I have not really practiced reversing. That just you know that has happened in the T20 matches. तो प्रश्नोत्तर का सिलसिला खत्म करते हुए मैं आदरणीय जज साहब से अनुरोध करूंगा कि आज का मुकदमा का फैसला सुनाएं। ऋषभ जी आज मैं यह बोलना चाहूंगी कि आपने रजत जी के सारे प्रश्नों का उत्तर बहुत ही कॉन्फिडेंटली दिया। आप जैसे ग्रेट प्लेयर आप हम सारी मुश्किलों का आपके जीवन की सारी मुश्किलों का सामना बहुत आसानी से किया। आज आप हमारे देश का गौरव ऐसा ही बढ़ाते रहे। मैं जब आज आपसे यह बोलना चाहूंगी कि आपको आज यह अदालत बाइज्जत बरी करती है। मेरी दुआ है कि ऋषभ पंत इसी तरह से शरारतें करते रहे, इसी तरह से लोगों को हंसाते रहे और इसी तरह से अपने क्रिकेट से दुनिया में अपना और भारत का नाम करते रहे। मेरी मुलाकात आपसे जल्द होगी, तब तक के लिए नमस्कार। नेक्स्ट वी हैव द एपिसोड 4 ऑफ आपकी अदालत इन व्हिच रजत शर्मा विल टेक द इंटरव्यू ऑफ मिसेस सुधा मूर्ति द ग्रेट एलिनेंस नॉवेलिस्ट ऑथर एंड सोशल एक्टिविस्ट। नमस्ते। आज हमारे बीच एक ग्रेट पर्सनैलिटी नॉवेलिस्ट लेखक जो बोलूंगा कि हाँ सिंपल लगे और हर जिंदगी का धीना किताब का उपहार सुधा मूर्ति जी। Okay.
नारायण मूर्ति पैर नारायण मूर्ति
मिलता है। तो जब पहली बार ऐसा हुआ कि कहीं से मिलने का प्लान बना और वो गेट खोलता है, मैं देखता हूँ ये कौन छोटा बच्चा, कॉलेज का छोटा बच्चा यहाँ पे आ गया है। फिर मुझे पता लगता है नारायण मूर्ति है। फिर लोगों का कई बार ये प्रश्न भी आता है कि आप कैसे भी फ्यूचर है आगे पॉसिबल करें। तो फिजिक्स का एक बहुत सिंपल सा प्रिंसिपल है कि अपोजिट फोर्स अट्रैक्ट ईच अदर। जैसे सेंटिनल है वो बहुत ही सीरियस काइंड का पर्सन है, उन्हें कोई टू कोई बात करना पसंद है, और मैं ह्यूमरस है, मुझे फन करना बहुत पसंद है। छोटी सी जिंदगी है, फन करिए, ऐसी चीजें करिए जो कि यूजुअली ऐसी फील लाइक हो। बस एक्चुअली एट अ टाइम मैंने उनकी कैंटू में ही टॉल में दैट सुधा आई वांट मनी फॉर दैट कैंटू में ऐसा है सुधा मैडम जो है सॉफ्टवेयर रिवॉल्यूशन एग्जाम में लाना चाहता था करके बहुत भाषण दिया। मैंने कहा ठीक है ठीक है, मैं 3 साल काम करूँगी, लेकिन तब विदाउट नारायण नॉलेज आई कैप 10,250 रुपीज देना तब का मैं सॉल्व से। तो मैंने वही पैसा नारायण मूर्ति को दिया और आज वो सक्सेसफुल है। और यही सजेशन मैं सारी वाइफ को देना चाहूंगी कि वो अपने पेरेंट्स के यहाँ से उनके नॉलेज में भी पैसे लगे, क्योंकि कभी ना कहीं लेटर पार्ट ऑफ लाइफ में वो आपको जरूर काम आएगा। No, no, it is really true. I was the only girl in the college and the authority did not realize to make a separate washroom for the girl because us time apni galti thi aur unko lagta ki agar se washroom banayega to waste ho jayega. So but I decided I want to be just successful, so I had to go the long distance to use the restrooms also. And yes, this discrimination still exists in remote areas, and that's the reason I chose to be a part of Mulat Sabha to resolve this orthodox family. Prepared by our teachers, guided by our teachers.
and equally included by all students. The fluency in which the answers have been given by personalities over here, it seems that those children have actually viewed the moment as Rishabh Pant and Pradeep Sudha Mote. I give my compliments to students also. And at the same time, I am appealing you all. Imagine as if you are playing the role model for a couple of moments. Whosoever is the role model in your life, try to be like that, even for fraction of a minute. When you try to do that thing, really, you will be leaving those values, those traditions, that knowledge point which your role model is having. Even for the part of merit, if you leave that life, you definitely will be exhibiting the same system of values. 2 points I definitely would like to share with you, since the moment is related to Madam Sudha Mote. I also have read somewhere how helpful Sudha Mote Madam is. There was one child who was traveling in the train in the compartment where Sudha Mote Madam was sitting, and that child did not have the ticket, and unfortunately that ticket collector had checked that girl, and ticket collector was about to fine that girl because she did not have the valid ticket. When Sudha Mote Madam came to know about the same thing, she gave the money at the fare, and later on, whatever that child did for Sudha Mote Madam, you can read that. Not only this thing, this reflects only one thing, that is the value system. What we have got is not important thing. How much we can contribute to society, how much we can do for others, that is most important thing. Second moment was related to Narayan Modi sir, when respected Ratan Tata was on the stage, and Narayan Modi sir was to be conferred an award. So you are aware that TCS and Infosys, they are having business rivalry with each other. Both of them are related to the field of information technology. But when Narayan Modi sir was invited on the stage to receive the award, when he saw Ratan Tata standing over there, what he did, he touched feet of Ratan Tata. What does it reflect? Only the value system. Otherwise, if you, as a common man, if you see that thing, you will see that Ratan Tata Sahab, founder of TCS, when you see Narayan Modi Sahab, founder of Infosys, and TCS and Infosys, they have got business rivalry. Does it mean that both of them are rivals to each other in personal life also? No. They may be good competitors so far as business is concerned, but the system of the values what Ratan Tata sir is having, Narayan Modi sir is having, they are always motivating each one of us. They are really the constant and continuous source of inspiration. Only one thing is that if you realize that these are systems of values, then only you will be able to follow that. So my sincere wishes to each one of you dear students, inculcate very good system of value, and you only can save your value. No other person will be helping you to save your value. Whatever traditions of your family, whatever system of values of your family are inculcated, you are required to be the torch bearer. You are required to keep those values with you for your lifetime. Thank you very much. Thank you so much, sir. Successive execution of a vision requires hard work, efforts, and a lot of determination. This program is only possible to be implemented because of so many people.
principal sir to give us this great opportunity to learn. And I would also like to thank all teachers who are directly and indirectly involved in this. Then I would like to thank all the performers and the participants to make this event a great success. Last but not the least, I would like to take this opportunity to express my great gratitude toward all those who were a part of it.